नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल द आज का वीडियो है क्लासिक 350 एक इंजन नॉइस पे। ये हाइड्रोलिक का साउंड है, ना क्रैंक का ऊपर साउंड है, ना टाइमिंग गियर का साउंड है। आप लोग को यदि पता होगा तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और ये गाड़ी कितना चला है, चलिए आइए देखते हैं। देखिए दोस्तों, ये गाड़ी मात्र चला है 17,330 किलोमीटर चला है। ये साउंड क्या चीज़ का ऊपर है, चलिए आपको बताते हैं। चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। क्या चीज़ का साउंड, आइए सामने देखते हैं साउंड क्या चीज़ का साउंड। देखिए क्या चीज़ का साउंड है। ये क्या चीज़ का साउंड है, देखिए। आप लोग को यदि पता रहेगा ये क्या चीज़ का साउंड, आप लोग कमेंट सेक्शन में जाके बताइए। और एक बात, आप इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन तो हो जाएगा, लेकिन उससे पहले क्या क्या लगेगा पेयर्स पार्ट, उसका भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। उससे पहले आप लोगों को करना पड़ेगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब, तभी आप लोग इसके बारे में पूरा डिटेल्स जान पाएंगे। और ये वीडियो थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड में होगा, टाइमलेस के साथ, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। देखिए टाइमिंग गियर को अब खोल चुके हैं, इंजन से अलग कर चुके हैं। ये दोनों टाइमिंग गियर इंजन से पैनल से निकल चुका है। अब देखिए आपको टाइमिंग गियर को आपको बारीकी से मैं आपको समझाऊंगा। देखिए मैं पहले इसको हाथ दे के पूरा एकदम देख रहा हूँ क्या उसका पूरा गियर कटा हुआ है या नहीं कटा हुआ है, खुरदुरापन है या नहीं है। कैम स्लिप भी आपको मैं चेक करा रहा हूँ। जो कैम स्लिप देखेंगे आप, जो कटा हुआ पूरा कैम स्लिप, दोनों ही कैम स्लिप कटा हुआ, रिप्लेस करके नया डालेंगे कैम स्लिप। जूम आउट, ये रहा आपका कैम स्लिप। देख रहे हैं यहाँ पे बारीकी से पूरा एकदम दाग मार चुका है। इसके लिए भी आपको साउंड निकल आता है, नॉइज़ आता है। ये रहा कैम स्लिप। इसका बूस देख रहे हैं, एकदम बूस है ही नहीं, इसका पूरा बूस निकल चुका है। आगे पीछे दोनों तरफ भी बूस नहीं हुआ है, जो पूरा कट चुका है। पता नहीं कौन काम किया था, जो भी हो। ये रहा कैम स्लिप, आपको मैं दिखा रहा हूँ स्क्रू ड्राइवर का माध्यम से। मेरे बाएं साइड में देखिए और एक दाहिना साइड में देखिए। दाहिने साइड वाला ओरिजिनल का आरई का है। इसमें जो आपको दिख रहा है यहाँ पे कैम स्लिप का बूस पूरा कितना लेयर है, और जो मेरा लेफ़्ट साइड का है उसका कैम स्लिप का बूस देख रहे हैं, कुछ नहीं है। देख रहे हैं इसमें जो डॉट डॉट रहे वो डॉट भी नहीं है। जो ओरिजिनल में जो आपको डॉट डॉट दिख रहा है कैम स्लिप का, इतना रोटेट हुआ पूरा खा चुका है। तो इसके लिए भी वो साउंड हो आ रहा है। इसे मैं रिप्लेस करके नया डालूँगा। ये रहा पुराना वाला, और मैं आपको नया वाला भी दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये ओरिजिनल वाला आरई वाला डिकम्प्रेसर के साथ किट आता है। मैं आपको इसका पार्ट नंबर मेंशन कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में। चलिए इसको असेंबल करते हैं।
इसका रिप्लेस मैं कर रहा हूँ, पुराना वाला है, अभी अपडेट वर्जन ऑयल पम्प डाल रहा हूँ। उसका भी पार्ट नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। चलिए टाइमिंग गियर कैसे सेट करता है देखते हैं। प्ले नहीं होना चाहिए, आगे पीछे फ्री होना चाहिए लेकिन प्ले नहीं होना चाहिए। अब काम होने के बाद क्या साउंड है, चलिए देखते हैं।
क्या साउंड था, अभी क्या साउंड है। चलिए स्टार्ट करते फिर से दोबारा। छन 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 टाइप का एक आवाज़ हो जाता है, तो वो अभी आवाज़ पूरा टोटली बंद हो चुका है। पूरा इसका काम किया गया है गाड़ी के ऊपर। इस वीडियो को यदि देख के आपको भी कुछ सीखना है, आपका भी साथ ये प्रॉब्लम हो रहा है, आप ये काम कीजिए, आपका भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और इसमें क्या क्या PS पार्ट्स लगा है उसका ऊपर में मैं डिस्क्रिप्शन में पार्ट नंबर और क्या पार्ट्स है उसका नाम टोटली डिटेल्स आपको मैं शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन लिंक में। इसके लिंक आपको यदि चाहिए तो आपको तो सबसे पहले तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, तभी आपको इस बारे में ज़्यादा जानकारी और नॉलेज मिलेगा क्या क्या पार्ट्स लगा है इसमें। और वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक शेयर जरूर करिए। थैंक यू।